वो नलायक आज तो भाई थाली सुअर में क्यों को खाना खिला रहा है खिलाया रे? है, साथ बैठा के जंगल से एक गिरगिट पकड़ना समझा? पानी डाल दिया माँ ने। जाता हूँ। मेरी माँ मेरे दोस्त जाके को मेरे सुअर लिए भी बोलती ले है। आते। आज जंगल से सबसे बड़ा गिरगिट जा रहा पकड़ के भैया लाऊंगा। मेरे मेरी दोस्त माँ को खुश हो सुअर बोल जाएगी। गई। ओ तेरी क्या आ गया भैया। हट जा मेरे रास्ते से, नहीं तो तुझे दोस्तों आप जान लोग से मार जानते हो दूंगा, तो कमेंट में जरूर बताना, मुझे तो पता नहीं है। ऊँट क्या? ऊंट को तो मार शायद दिया, ऊँट अब मुझे मालूम है। गिरगिट ढूंढना है। वो गिरगिट चल मेरे ये आ साथ, गया नहीं तो करकेटा तुझे भाई। भी जान से मार दूंगा, समझा? चल। माफियाज, कदे जेल कदे बेल। ले आया भाई घर। जल्दी बाहर आओ, आपके लिए गिरगिट ले आया। अरे वाह बेटा, तू तो सच में मेरा माँ को चांद का आशीर्वाद। टुकड़ा निकला रे।